एक पक्षी किस तरह अपने अंडे को बचा रहा है, देखिए। हा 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 हा। कभी लेफ्ट कभी राइट, देखिए किस तरीके से बचाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वह बचा नहीं पा रहा है। आखिरकार वो थक गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। देखिए, उसने घोंसला अपने मुंह में उठा लिया, लेकिन अब वो बचाने की पूरी कोशिश कर रहा है। और ये उसने अपने आँख भी निकाल ली है और अपने आँखों पर दौड़ी मार रहा है। हा हा हा। लगता है वो अंडा बचा लिया उसने। और ये नीचे गिर गया अपने अंडों के